और सर्दी हो रही है, खांसी हो रही है, तो बहुत ज़्यादा हो रहा है ना, तो लोगों को तो इसके लिए एक काढ़ा अवश्य माता जी ने बताया है, तो वो काढ़ा हम सभी को पता होना चाहिए। जैसे होता है ना, बहुत खांसी आ रही है, लंबे टाइम से आ रही है, सर्दी जुकाम इस तरह का, या वायरल फीवर या वायरस कुछ अटैक होता है, तो कुछ भी, तो ये सारी चीज़ों में ये माँ का काढ़ा जो है बहुत शक्तिशाली और बहुत अच्छा कार्य करता है। इसमें सारी चीज़ें अपने घर की होती हैं, तो वो हम लोग थोड़ा सा जानकारी जान लें कि क्या करना चाहिए। तो हम जैसे 1 गिलास पानी लेंगे, ठीक है, माता जी का बताया हुआ, सभी को ध्यान से सुने। 1 गिलास पानी लेंगे, या कप है तो 2 कप पानी ले लिया, और 8 तुलसी के पत्ते, 8 तुलसी के पत्ते और 4 गोलकी, 4 गोलकी, 8 तुलसी के पत्ते, आधा चम्मच अजवाइन, टीस्पून जो छोटा चम्मच होता है ना, चाय चम्मच, आधा चम्मच अजवाइन, और आधा चम्मच कद्दूकस करके अदरक, ये हम लोग सब उस पानी में डाल देंगे और धीमी आंच में उसको धीरे धीरे बॉईल होने देंगे। जैसे जैसे उसका अरक उसमें आ जाएगा, काढ़ा तैयार हो जाएगा, आधा हो जाएगा, तो उसमें उसके सारे जो अरक होते हैं, गुण होते हैं, सारी चीज़ों के आ जाएंगे। फिर उस काढ़ा को छान लेंगे हम लोग, ठीक है, किसी बर्तन में, गिलास में, किसी भी जो भी है आपके पास बॉल में, और माता जी के सामने वाइब्रेट होने के लिए रख देंगे। और वाइब्रेट जब हो जाएगा वो काढ़ा, फिर उसको हम लोग इस्तेमाल में लेंगे। उसको चाहे आप फ्रिज में रख दीजिए, ठंडी का टाइम तो अभी खराब भी नहीं होगा, कुछ भी कहीं पे भी रख दीजिए ढक के। और रात में सोने से पहले 3 से 4 मतलब चम्मच जो होता है, चम्मच, चाय चम्मच लेके उस काढ़े को थोड़ा सा गुनगुना करके, और उसमें आधा चम्मच शहद मिला के, और उसे हमें पी लेना है सोने से पहले। और इस क्रिया को सिर्फ 3 दिन 3 रात मतलब करना है, सोने से पहले लेना है। तो कितनी भी पुरानी खांसी है और वायरस का अटैक है या सर्दी है, कुछ भी है ना, तो ये अंदर से काफ़ी अच्छा हमें कर देता है और ये काफ़ी फायदेमंद है। तो जिनको भी अगर ऐसा है और हो रहा है परिवार में किसी सहजी भाई बहनों को, बच्चों को, तो हम लोग ये बना के दे सकते हैं, ठीक है। समझ में आ गया? अगर कुछ जानना है, नहीं समझ में आया तो फिर से पूछ सकते हैं। आ गया ना समझ में? बताइए, कोई एक जन बताइए खड़े होके। हाँ, कितना कितना क्वांटिटी भी बताइए। किनको समझ में आया हाथ उठाइए और बताइए आगे। 8 पत्ता तुलसी, हाँ, 4 गोलकी, हाँ, अदरक कद्दूकस के करके देना है, और 2 गिलास आधा चम्मच अदरक का कद्दूकस करके, हाँ, और आधा चम्मच अजवाइन, हाँ, आधा चम्मच अजवाइन भी है, हाँ, 4 चीज़ है। और इसको पानी में, या 1 गिलास या 2 कप पानी, 1 गिलास पानी में उसको करना है, फलाना आधा जल जाएगा, फिर आधा जो 2 कप में 1 कप को बचाना है, आधा बचा लेना है। फिर वो तैयार हो जाएगा, फिर माता जी के सामने उसको वाइब्रेट होने के लिए छोड़ना है, तब उसमें जो शक्ति आएगी वो कार्य करेगी। हाँ, तो 3 से 4 चम्मच लेना है, किसी को भी दे रहे हैं अगर 3 से 4 चम्मच लीजिए, और उसमें आधा चम्मच चाय की चम्मच से उसमें शहद मिला दीजिए, गुनगुना करके पहले, मतलब शहद को गुनगुना नहीं करना है, काढ़े को थोड़ा सा गुनगुना करना है, और फिर उसमें आधा चम्मच शहद का मिला के उसको 1 डोज, 1 खुराक दे दीजिए, ठीक है। अगर किसी को भी ज़रूरत है, किसी को भी, तो आप ये कर सकते हैं और बहुत फायदेमंद है।